वेलकम बैक टू अवर चैनल। और आज की वीडियो होने वाली है बहुत अमेजिंग, क्योंकि इन 12 कंटेस्टेंट में से एक जीतने वाला है आईफोन 14। तो लेट्स गो। तो अभी आपने एक वीडियो देखी, देख के मजा भी आया होगा, मगर क्यों? क्योंकि इसमें बड़े क्रिएटर्स थे। हाँ, वो भी एक रीजन है, लेकिन एक और इंपॉर्टेंट रीजन है कि इन वीडियो में बहुत ही अमेजिंग साउंड इफेक्ट्स यूज किए गए थे। अगर यकीन ना हो तो एक बार फिर वीडियो को रिवर्स करके देख सकते हो। तो आज की वीडियो में आपको ऐसे 30 साउंड इफेक्ट्स देने वाला हूं जो मैक्सिमम बड़े यूट्यूबर्स यूज करते हैं और अपनी मजेदार वीडियोस बनाते हैं, और उन साउंड इफेक्ट्स का यूज आप भी करके बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही एंगेजिंग वीडियोस बना सकते हो। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है कि ये सारे जो म्यूजिक इफेक्ट्स हैं ये सीरियल वाइज है, 1 2 3 4 से लेकर 30 तक है। तो आपको जो भी साउंड इफेक्ट या जो भी म्यूजिक इफेक्ट अच्छा लगता है अपनी वीडियो में यूज करना चाहते हो, उसका सीरियल नंबर जरूर नोट कर लेना, क्योंकि उसको पर्टिकुलरली डाउनलोड कैसे करना है उस पर्टिकुलर साउंड इफेक्ट को, वो मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। तो याद से सीरियल नंबर जरूर नोट कर लेना। चलिए शुरू करते हैं। सो आई होप ये सारे साउंड इफेक्ट्स आपने ठीक से सुने होंगे और अपने पसंद के साउंड इफेक्ट का सीरियल नंबर आपने जरूर नोट किया होगा। अब बात करते हैं कि इसको डाउनलोड कैसे कर सकते हैं। तो आपको जाना डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने गूगल ड्राइव का लिंक दिया हुआ है, जहां पे ये सारे साउंड इफेक्ट्स मैंने सेव कर रखे हैं अपने यूज के लिए, और मैं आपको अपनी पर्सनल लाइब्रेरी का एक्सेस दे रहा हूं। तो आप उस लिंक पे जा सकते हो और वहां पे जो भी आपका पसंदीदा साउंड इफेक्ट है वो सीरियल नंबर वाइज मैंने वहां सेव किए हुए हैं, वो आप डाउनलोड कर सकते हो अपने पसंद के हिसाब से नंबर वाइज, या चाहो तो ऑल 30 सारे के सारे आप डाउनलोड कर सकते हो। सो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, और अगर वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो तो वीडियो को लाइक करो, और चैनल पे ऐसे कंटेंट में इंटरेस्टेड हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।